चने श्यामले कदापि नहीं देंगे। अरे हम ब्राह्मण हैं, 7 जन्म नहीं, जन्म जन्मांतर तक हमें भोग मिले हम ले लेंगे, गरीबी में बसर कर लेंगे। लेकिन हमारे कृष्ण इनको द्वारकाधीश बनना है। सुदामा जी सब भविष्य जानते हैं, इसीलिए भैया चना अकेले चलाएंगे कि अपने कन्हैया को हम ये श्रापित चना बिल्कुल खाने नहीं देंगे। और सुदामा जी ने वो श्राप अपने ऊपर ले लिया। विद्यार्थी के बाद दोनों लोग अपने अपने घर गए। सुदामा जी अपने घर भगवान कृष्ण वापिस अपने यहाँ समय अनुसार सुदामा जी का भी पानी ग्रहण हुआ। इधर भगवान के भी विवाह हुए 16,108। सुदामा जी की ब्राह्मणी सुशीला, सुंदर शीलवान गुणवान वही सुशीला। भैया आपकी हर पतिव्रता पत्नी सुशीला है, जो अपने पति की सेवा में तल्लीन और अपने स्वामी की कठिन परिश्रम की कमाई में गृहस्थी धर्म